जिंकोविट सिरप का उपयोग विटामिन और खनिज की कमी के इलाज और रोकथाम के लिए किया जाता है। यह शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है और समग्र स्वास्थ्य में सुधार करता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो शरीर को नुकसान से बचाते हैं। यह शरीर के समग्र चयापचय और शारीरिक कार्यों में सुधार करता है। यह स्वस्थ जोड़ों, हड्डियों, त्वचा, बालों और उचित मस्तिष्क कार्यों का समर्थन करता है। सेरिडॉन टैबलेट का उपयोग गंभीर सिरदर्द, पीठ दर्द, दांत दर्द, गठिया सहित मांसपेशियों और जोड़ों के लिए किया जाता है। इस दवा का उपयोग बुखार से जुड़े लक्षणों को कम करने के लिए भी किया जाता है, क्योंकि इसमें पैरासिटामोल होता है जो ज्वरनाशक दवा के रूप में काम करता है। डोलोपार टैबलेट का उपयोग। डोलोपार टैबलेट एक दर्द निवारक दवा है जिसका इस्तेमाल सिरदर्द के इलाज के लिए किया जाता है। यह मस्तिष्क में रासायनिक दूतों को अवरुद्ध करके काम करता है जो हमें बताते हैं कि हमें दर्द है। सिरदर्द का इलाज करके यह आपको अपनी दैनिक गतिविधियों को पूरा करने और जीवन की बेहतर गुणवत्ता प्राप्त करने में मदद कर सकता है। अधिकतम लाभ पाने के लिए डॉक्टर की सलाह के अनुसार डोलोपार टैबलेट लें।